अच्छा जी, तो अब हम देखेंगे ऑटो रेगुलेशन ऑफ हार्ट एंड ब्लड फ्लो। जब ब्लड फ्लो आर्गन्स में कांस्टेंट अमाउंट में फ्लो होती है और आर्गन्स परफ्यूज्ड होते रहते हैं, दैट इज ऑटो रेगुलेशन। हार्ट के फैक्टर्स डिटरमाइंस ऑटो रेगुलेशन आर एडिनोसाइन, नाइट्रिक ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन कम होने की वजह से हार्ट की परफ्यूजन और ऑटो रेगुलेशन में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। ब्रेन में लोकल मेटाबोलाइट्स लाइक वेजोडाइलेशन और कार्बन डाइऑक्साइड पे इम्पेक्ट होता है। किडनी हैज़ रेस्पॉन्स ऑफ मायोजेनिक एंड ट्यूबुलो ग्लोमेरुलर फीडबैक, मीन्स अगर किडनी में अगर ज़्यादा सोडियम कंसनट्रेशन जा रही है या फिर ज़्यादा पोटेशियम कंसनट्रेशन जा रही है या फिर वाटर की कंसनट्रेशन, किडनी विल रिस्पॉन्ड अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ कंसनट्रेशन। लंग्स determinants are hypoxia, vasoconstriction, skeletal muscles में local metabolites and skin को sympathetic stimulation causes autoregulation. So in this way autoregulation of heart occurs and baroreceptor happens or work when blood pressure is decreased, arterial pressure is also decreased, decrease restraint and afferent baroreceptor firing will be decreased। और उसके रेस्पॉन्स में पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन कम हो जाएगी, वेजो कंस्ट्रिक्शन होगी और हार्ट रेट इंक्रीज होगा, जिसकी वजह से कॉन्ट्रैक्टिलिटी और ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज होगा। कैरोटिड मसाज में जब प्रेशर इंक्रीज हो जाता है कैरोटिड साइनस पे, तो स्ट्रेच रिसेप्टर्स आर एक्टिवेटेड और एफरेंट बेरोरेसेप्टर फायरिंग इंक्रीज, एवी नोडल रिफ्रैक्टिव पीरियड इंक्रीज और हार्ट रेट डिक्रीज हो जाती है। तो इस तरह से बेरोरेसेप्टर्स वर्क करते हैं कैरोटिड साइनस एंड कैरोटिड स्ट्रेच रिफ्लेक्सेस के कंपेंसेटरी mechanism में। So this is the normal working for baroreceptor reflexes and chemoreceptor reflexes। और उसके अलावा the thing which we will look at is the heart block. First degree heart block is occurs when PR interval is prolonged greater than 200 milliseconds and it occurs in benign and asymptomatic condition. No treatment is required in first degree heart block. Second degree heart block is divided into two types. One is morbid type 1 and morbid type 2. Morbid type 1 is progressive lengthening of PR interval and until beat is dropped, P wave is not followed by QRS. Asymptomatic patient with variable RR intervals patterns will be there. Type 2 morbid has dropped beats और उसके अलावा थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक में प्रोग्रेस हो सकता है। ट्रीटमेंट में इसमें पेस मेकर देते हैं। थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक मीन्स एट्रिया वेंट्रिकल बीट इंडिपेंडेंटली of each other and P wave QRS complex are not rhythmically. Their treatment is pacemaker and can be caused by Lyme disease जो कि ट्यूलिरीमिया से एसोसिएटेड हो जाती है। तो थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक इस तरह से प्रेजेंट करता है। तो इस तरह से हार्ट ब्लॉक होता है। अच्छा, अब हम देखेंगे वोल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम, मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ वेंट्रिकुलर प्री एक्सीटेशन सिंड्रोम। इसमें फास्ट एसेसरी कंडक्शन पाथवे बन जाता है फ्रॉम एट्रिया टू वेंट्रिकल एंड बंडल ऑफ केंट, जो कि बाईपास करके एवी नोड तक चला जाता है। इसकी वजह से वाइडन क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स एंड शॉर्ट पीआर इंटरवल हो जाता है। और डेल्टा वेव इज़ द मोस्ट रिमार्केबल साइन ऑफ वोल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम। डेल्टा वेव हो जाती है, आ जाती है ईसीजी में एंड रिजल्ट इज री एंट्री ऑफ सर्किट इन सुप्रावेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया इन वोल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम एंड द ओनली most important thing is delta wave shortened PR and normal PR interval present in the Wolff Parkinson White syndrome. And the mnemonic for Torsades de Pointes are twisting points of ECG टोर्सेड, जिसमें हम पोलीमार्फिक वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो जाती है और फिब्रिलेशन हो जाती है। उसका नेमोनिक ड्रग इंड्यूस क्यूटी इंटरवल फॉर टोर्सेड de Pointes इज एंटी एरिथमिक, एंटीबायोटिक्स लाइक मैक्रोलाइड्स, एंटी साइकोटिक्स लाइक हेलोपेरिडोल, एंटी डिप्रेसेंट्स एंड एंटी इमेटिक काजेज टोर्सेड de Pointes। टोर्साट्स इनकी वजह से काज हो जाता है। Another important point is machine-like murmur which present in patent ductus arteriosus and loud S2 is present in patent ductus arteriosus, PDA and machine-like murmur। machine-like murmur में patent ductus arteriosus में machine-like murmur हो जाती है और loud S2 आ जाता है। mitral stenosis में loud S1 and patent ductus arteriosus में loud
S2 in this way, and S1 in mitral stenosis, which is most commonly involved by the rheumatic heart disease में आ जाती है। और while loud S2 which occurs in patent ductus arteriosus occurs in congenital rubella of prematurity and based heart at left infraclavicular